चुके हैं रैबिट वाटरफॉल। अब ये वो वाटरफॉल है, लेकिन यहाँ पर ये हमें कह रहे हैं कि रास्ता वहाँ पर बहुत मुश्किल है। हम असल में हम सही रास्ते पर नहीं आए हैं। तो अब देखते हैं कि प्रॉपर जो रास्ता है, मैं कोशिश करती हूँ कि मैं वहाँ तक चली जाऊँ, लेकिन कोशिश करती हूँ ना कि चली जाऊँ।